बाइक हो चुकी है पूरी ओपन। भाई कह रहे हैं टैपिट इसका सेट होगा, तो भाई इसका टैंक भी खोल रहे हैं और साइड पैनल तो खोल ही है। तो देख सकते हो नट तो खुल चुके हैं इसके। एंड देखते हैं भाई क्या प्रॉब्लम है इसमें। भाई चेक कर सकते हो भाई, बाइक खुल चुकी है पूरी। ये देखो टैंक कवर सब हटा दिया भाई ने। अब इसका इंजन खुलेगा, देखते हैं क्या सीन है इसका। गाइस बाइक हो चुकी है रेडी। इसमें जो प्रॉब्लम थी भाई अभी चेक करते हैं आती है कि नहीं, आगे पता चलेगा तो हीट होने के बाद इंजन का। भाई ने बोला कि इंजन टेपिंग करनी पड़ेगी। उसमें भाई ने क्या करा, इंजन का जो टॉप पार्ट होता है उसको खोला एंड साइड का पार्ट खोला, उसको खोल के उसमें कुछ ना कुछ तो किया है भाई। अब मुझे तो पता नहीं क्या किया है,